पता नहीं क्यों लेकिन बारिश का मौसम आती ना पकौड़े की याद खुद ब खुद आ जाती है। देखो मौसम तो बाहर बन गया बारिश का, अब आएगी कि नहीं पता नहीं, पर हम पकौड़े ज़रूर बनाएंगे। वैसे आपको कौन सा पकौड़ा सबसे ज़्यादा पसंद है, प्याज, आलू या फिर कोई और? तो देखो सबसे पहले तो मैंने 4 से 5 प्याज काट लिया है, जिसमें डाल दिया हरी मिर्च, धनिया, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, 1 छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और अदरक लहसुन पेस्ट, थोड़ा सा नमक भी डाल दिया मैंने। और अब डाल दे रहा हूँ पकौड़े का सबसे ज़रूरी चीज़ बेसन और चावल का आटा। चावल का आटा मैंने इसलिए डाल दिया ताकि थोड़ा सा